ओम आत्मा की प्रतिध्वनि। मोम ये मात्र ध्वनि नहीं, ये आत्मा की प्रतिध्वनि है। हर ग्रह, हर नक्षत्र, हर प्राणी उसी स्पंदन का अंश है। जब आप ओम बोलते हैं तो आपकी चेतना ब्रह्मांड से संवाद करती है। यह नाद है जिससे सब उत्पन्न हुआ और जिसमें सब विलीन हो जाता है। अपने भीतर ओम का नाद सुनिए और उसका वैज्ञानिक रहस्य जानने के लिए देखें जब विज्ञान ने नमन किया वेदों को, केवल सनातन संस्कृति हिंदी चैनल पर।